आज जो हमारे पास गाड़ी है मारुति सुजुकी की अर्टिगा गाड़ी है। इस गाड़ी में पीछे से आवाज़ आ रही है। लक्ष्मण जी गाड़ी लेके आए हैं आनंद विहार से। लक्ष्मण जी आपको बताएंगे क्या दिक्कत है गाड़ी। मेरी गाड़ी में ना पीछे से आवाज़ आ रही है। हमने 2-3 वर्कशॉप दिखाया, उसको समझ में आया, फिर मैंने शर्मा मोटर लेकर आया। ये अब देख के बताएं क्या दिक्कत है। तो चलो भाई इस गाड़ी को एक बार चेक करते हैं, फिर आपको बताते हैं इसके अंदर क्या दिक्कत है और प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो भाइयों इसकी प्रॉब्लम तो मिल गई, मैं दिखाता हूँ एक बार आपको प्रॉब्लम। तो ये जो प्रॉब्लम है इसकी यहाँ पे है, ये जो इसका पाइप था CNG का, ये इसमें बार बार टच हो रहा था, तो मैंने इसको थोड़ा इधर कर दिया है। अब ये टच नहीं होगा ना। तो भाइयों लक्ष्मण जी ने टेस्ट ड्राइव ले लिया गाड़ी की। अब लक्ष्मण जी आपको बताएंगे कि उनकी गाड़ी में कोई आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही जो पहले आ रही थी। नहीं, बिल्कुल भी नहीं आ रही, एकदम गाड़ी ओके हो गई बिल्कुल। तो आप हमारी सर्विस से सेटिस्फाई हैं फुल? बिल्कुल बिल्कुल फुल 100। आपने काफ़ी जगह चेक करवाई थी गाड़ी पर, आवाज़ बंद नहीं हुई? नहीं, किसी को समझ में नहीं आ रहा था दिक्कत क्या है। तो चलो मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो में।